अगले 24 जून का दिव्य संदेश। ओम शांति। दिस इज अ डिवाइन मैसेज ऑफ द लास्ट 24th जून। मम्मा का स्मृति दिवस। द डे ऑफ रिमेम्बरेंस ऑफ मम्मा, स्मृति दिवस। प्यारी मम्मा के स्मृति दिवस पर विशेष भोग तथा बतन से प्राप्त दिव्य संदेश। स्पेशल भोग ऑन द ओकेजन ऑफ स्मृति दिवस ऑफ डियर मम्मा एंड द डिवाइन मैसेज रिसीव्ड फ्रॉम द सटल वर्ल्ड थ्रू सिस्टर मोहिनी। आप सबका याद प्यार लेकर आज जब बतन में पहुंची। When I reached the subtle world with everyone's remembrance and love, तो आज बतन में कोई नजर नहीं आ रहा था। Nobody was visible in the subtle world today. Yeah? What? कहाँ नजर नहीं आ रहा था? Where was nobody visible? बतन में कोई नजर नहीं आ रहा था। कहाँ भाग गए सब लोग? हैं? Nobody was visible in the subtle world. Where did everyone run away? साकार सृष्टि में पहुंच गए क्या? हैं? Did they reach the corporeal world? बतन में तो एडवांस पार्टी है ना? The advance party is in the subtle world, isn't it? तो बतन में कौन सी पार्टी है? Which party is there in the subtle world? एडवांस पार्टी तो वो नजर नहीं आ रही थी तो कहाँ चली गई? The advance party. It wasn't visible. So where did it go? क्योंकि साकार सृष्टि पर सेवा होती है। It is because there is service in the corporeal world. सेवा के फील्ड में तो जाना ही पड़ता है। They definitely have to go to the field of service. नहीं तो एडवांस पार्टी का काम ही क्या है? Otherwise, what is the task of the advance party? तो बताया कोई नजर नहीं आ रहा था बतन में। मैं चारों तरफ देखने लगी। So, it was said that nobody was visible in the subtle world. I started looking in all the four directions. ये क्या? Thinking, what is this? आज तो बाबा को निमंत्रण देकर गई, फिर भी यहाँ कोई है ही नहीं। Today, I gave an invitation to Baba and I came. Even then, there is nobody here. इतने में क्या देखती हूँ कि सामने से बाबा जैसे अकेले मुस्कुराते हुए चले आ रहे हैं। क्या? Just then, what I saw was that Baba was coming alone from the front with a smile. What? सूक्ष्म बतन में इतनी बड़ी एडवांस पार्टी, उनमें से कोई नहीं दिखाई पड़ा, लेकिन बाद में कौन? सिर्फ बाबा दिखाई पड़े। There is such a big advance party in the subtle world and nobody among them was visible. But later on, who was visible? Only Baba was visible. सामने से बाबा जैसे अकेले मुस्कुराते हुए चले आ रहे। Baba was coming alone from the front with a smile. मुस्कुराते हुए क्यों? Why with a smile? मुस्कुराते हुए क्यों चले आ रहे? Why was he coming with a smile? हाँ, क्योंकि एक तो वतन में कोई नहीं दिखाई पड़ा संदेशी को। A student, there wasn't anyone there. Yes, it is because on the one hand, nobody was visible to the messenger in the subtle world. और दूसरी बात, वो लोग तो ऐसे समझते हैं कि एडवांस पार्टी सूक्ष्म वतन में ही रहती है। And secondly, those people think that the advance party lives in the subtle world itself. साकार सृष्टि से उनका कुछ लेना देना नहीं है। They have nothing to do with the corporeal world. सूक्ष्म बतन में ही सूक्ष्म शरीर से रहते हैं। And they live with the subtle body in the subtle world itself. तो बाबा मुस्कुराते हुए चले आ रहे थे। So, Baba was coming with a smile. मैं भी बाबा की तरफ गई और बाबा को देखती है। I too went towards Baba and continued to observe Baba. बाबा मुझे देखते रहे, लेकिन जैसे बाबा की आंखों में कुछ राज छिपा हो। Baba continued to observe me, but it was as if there was some secret hidden in Baba's eyes. ऐसे लग रहा। It was appearing like that.
फिर मैंने कहा बाबा आज तो मम्मा को वतन में बुलाने का निमंत्रण दिया था। Then I said, Baba, today Mamma had been invited to the subtle world. आप क्यों आ गए? Why did you come? Mamma को बुलाने का निमंत्रण दिया था। Mamma was invited. तो आप अकेले चले आए? But you came alone. इसको साथ लाना था। Mamma को साथ लाना था। Who should have been brought along? Mamma should have been brought along. अच्छा। All right. ये तो बेसिक पार्टी की मोहिनी बहन की बात हो गई। This was about Sister Mohini of the Basic Party. Basic Party वालों के through. Through those belonging to the Basic Party. वो Basic Party वालों के द्वारा, बस क्या द्वारा नहीं, behalf पर. Not through, but on behalf of. Basic Party के behalf पर मोहिनी बहन की बात हो गई. It was about Sister Mohini on the behalf of the Basic Party. अब जो गिदर है एडवांस में उनके अंदर भी क्या यही संकल्प चल रहा है? Now is the same thought going on in the mind of those who are here in the advance party? क्या? What? कि बाबा अकेले क्यों आ जाते हैं? Why does Baba come alone? है? बाबा बार बार अकेले आ जाते हैं लेकिन मम्मा को क्यों नहीं साथ लाते? Baba comes alone again and again, but why doesn't he bring Mamma with him? तो बच्चे ने पूछा बाबा आपने मम्मा को बुलाया नहीं? So the daughter asked, Baba, didn't you call Mamma? तो बाबा मुस्कुराते हुए बोले। So Baba said with a smile, कि बच्ची, daughter, क्या तुम्हारे सामने माता पिता नहीं खड़ा है? Aren't the mother and the father standing in front of you? ये क्या बात हुई? What is this? एक तो सूक्ष्म बतन में। Firstly, it is the subtle world. और दूसरे अकेले बाबा दिखाई पड़े। And secondly, Baba was seen alone. तो अकेले बाबा दिखाई पड़े, तो संदेशी मोहिनी बहन को अकेला बाबा ही तो दिखाई पड़ेगा ना? So, when Baba was seen alone, the messenger sister Mohini will find Baba alone, won't she? फिर बाबा ने पूछ लिया कि बच्ची क्या तुम्हारे सामने माता पिता नहीं खड़े हैं? Then Baba asked, daughter, aren't the mother and the father standing in front of you? कैसे? How? Combined कैसे? सूक्ष्म बतन में? Someone said, combined. How are they combined in the subtle world? नहीं, गुप्त होने से कंबाइंड नहीं हो जाते। Someone said, hidden. No, they aren't combined because of being hidden. माता पिता का संकल्प एक ही रहता है ना? नहीं, संकल्प होने से माता पिता नहीं कहे जाते। Someone said, the thoughts of the mother and the father are the same, aren't they? No, someone isn't called mother and father because of similar thoughts. माता पिता तो कहे ही तब जाते हैं जब एक स्त्री चोला हो। Someone is said to be the mother and the father only when one has a female body and the other has a male body. हाँ, ये हो सकता है कि एक ही तन में माता का पार्ट बजाने वाली ब्रह्मा की सोल। Yes, it is possible that the soul of Brahma which plays the role of a mother और उसी तन में बाप का पार्ट बजाने वाला दोनों मौजूद। And the soul of the one who plays the part of the father are present in the same body. तो वो कौन सा शरीरधारी हो सकता है? So, who can be that bodily being? जिसका चित्र भक्ति मार्ग में भी गाया हुआ है। अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर तो है ही है। Whose picture is famous in the path of bhakti as well? Many said Ardhanarishwar, meaning half man, half woman form of God. There is Ardhanarishwar anyway. लेकिन शंकर का जो अर्धचंद्र का चित्र है। But also in the picture of Shankar with the half moon. उसमें भी माता और पिता दोनों समाये हुए।
both the mother and the father are included. तो बाबा मुख कराते हुए बोले कि बच्ची क्या तुम्हारे सामने माता पिता नहीं खड़ा है. So Baba said with a smile, daughter, aren't the mother and the father standing in front of you? तो मैंने कहा बाबा माता पिता तो खड़ा है लेकिन आज जगदम्बा माँ का दिन है ना. So I said, Baba, the mother and the father are certainly standing, but today it is Mother Jagdamba's day, isn't it? जो चंद्रमा वो माँ तो है. The moon is no doubt a mother. लेकिन दादा लेखराज ब्रह्मा बाबा की यादगार अधूरा चंद्रमा है ना. But the memorial of Dada Lekhraj Brahma Baba is the incomplete moon, isn't it? इसलिए बाबा ने बोला. That is why Baba said, तुम्हारे सामने माता पिता नहीं खड़ा है क्या? Aren't the mother and the father standing in front of you? और संदेशी ने बोला माता पिता तो खड़ा है लेकिन आज जगदम्बा माँ का दिन है ना. And the messenger said, the mother and the father are, but today it is Mother Jagdamba's day, isn't it? तो संदेशी भी इस राज को जानती नहीं है. She says so because the messenger doesn't know this secret. Baba, राज भरे मुस्कराए रहे थे. Baba was giving out a secret smile. कि दादा लेखराज ब्रह्मा की टोल जो माँ का विशेष पाठ बजाने वाली है वो भी मम्मा के अंदर प्रवेश करके अभी भी पाठ बजा रही है. Showing that the soul of Dada Lekhraj Brahma, which plays the special part of the mother, also enters Mamma and is still playing the part. लेकिन Mamma जो है उसके दिल और दिमाग में कौन समाया हुआ है? But who is in the heart and brain of Mamma? है? उसके दिल और दिमाग में बाप समाया हुआ है. There is the father in her heart and brain. और बाप उस मम्मा को सर माथे पर रखा हुआ है. And the father has given that mamma a place on his head. क्या? What? क्यों? Why? क्योंकि बाप जानता है कि माँ के बगैर स्वर्ग के गेट नहीं खुलेंगे. It is because the father knows that the gates of heaven won't open without the mother. इसलिए वो जो अधूरा चंद्रमा दिखाया गया है वो वास्तव में जगदम्बा माँ की यादगार है. That is why the incomplete moon which has been represented is actually a memorial of Mother Jagdamba. वो जगदम्बा माँ को सर माथे पर रखा हुआ. That Mother Jagdamba has been given a place on the forehead. किसी से काम लेना होता है तो उसकी बहुत मक्खनबाजी की जाती है. If you want someone to do a task, they are flattered a lot. तो ज्ञान चंद्रमा से भी बहुत काम लेना है. So a lot of tasks are to be accomplished through the moon of knowledge. और दूसरी तरफ गंगा जी को कहाँ रखा है? And on the other hand, where has Ganga ji been given a place? गंगा जी को तो एकदम सर के ऊपर चढ़ा दिया. इससे क्या साबित हुआ? गंगा जी has been given a place on top of the head. What does it prove? कि माताओं से ही काम बाबा का पूरा होगा. That the task of Baba will be accomplished only through the mothers. Ganga bal kanya hai. Although Ganga is a maiden, lekin kanyaon ko bhi bap dada kya karte hai? But what does bap dada do with the maidens? Mata banaye rehte. He makes them mothers. To ek ko maathe par dhaan kiya hua hai aur dusre ko sar ke upar dhaan kiya hua hai. So one has been placed on the forehead and the other has been placed on the head. Lekin sandeshi ko to is baat ka pata nahi. But the messenger is not aware of this. तो बोला बाबा ने कहा अच्छा खोजो. So it was said, Baba said, all right, search. तुम्हें मम्मा नहीं दिखाई पड़ती है तो खोजो कि तुम्हारी माँ कहाँ है. If you are not able to see mamma, then search where your mother is. तो मैं इधर उधर देखने लगी. So I started searching here and there. बाबा ने कहा कि तुम्हारी माँ अभी घूंघट में है. बाबा सेड योर मदर इज अंडर अ वेल नाउ. क्या कहा? व्हाट डिड ही से? अच्छा
बीके पार्टी की माँ। ऑल राइट, इज द मदर ऑफ द बीके पार्टी। और पीबीके की पार्टी की माँ। एंड द मदर ऑफ द पीबीके पार्टी। अलग अलग है कि एक ही है? डिफरेंट और द सेम? एक ही होगी ना। शी विल बी द सेम, वोंट शी? मुरली एक ही है। द मुरली इज द सेम। शिव बाबा एक ही है। शिव बाबा इज द सेम। प्रजापिता ब्रह्मा एक ही है। प्रजापिता ब्रह्मा इज द सेम। तो मम्मा भी एक ही है। सो मम्मा इज ऑल्सो द सेम। तो बाबा ने कहा कि तुम्हारी माँ अभी घूंघट में है। सो बाबा सेड युवर मदर इज नाउ अंडर अ वेल। तुम्हारी मामा ने सिर्फ बीके वालों की माँ या पीवी के वालों की भी माँ घूंघट में है? Does your mother mean only the mother of the B case or is the mother of the PB case also under a veil? Someone said both are. Both. Does it mean there are two mothers? Are there two mothers? Students, they are only one. Yes. बी के लोग ये जानते नहीं है कि हमारी माँ और बीबी के वालों की माँ वो एक ही है। इट मीन्स दैट द बी केस डोंट नो दैट देयर मदर एंड द मदर ऑफ द पीबी केस आर वन एंड द सेम। किंतु पहले भी संदेशियों को ये संदेश दिया था जब पूछा गया कि मम्मा कहाँ है। बिकॉज इवन अर्लियर व्हेन आस्क्ड वेयर मम्मा वॉज The messengers were given this message. तो पहले संदेश में बताया नेपाल में जन्म लिया। So in the first message it was said that she was born in Nepal. कहाँ जन्म लिया? नेपाल। नई दुनिया की पालना करने वालों का जो स्थान है वहाँ मम्मा ने जन्म लिया। क्यों जन्म लिया वहाँ? Where was she born? नेपाल, the place of the people who sustained the new world. Mama was born there. Why was she born there? Someone said to sustain the new world. No, there is a memorial of Pashupatinath there. Pashupatinath meaning a famous Shiv temple in Nepal where Shiv is worshipped as Pashupatinath meaning Lord of Animals. इतना यादगार है? पशुपति। Whose memorial? पशुपति। जो पशु जैसी पार्ट बजाने वाली आत्माएं हैं, जानवरों जैसा, उनका पति बनकर के बैठता है। He becomes the Lord of the souls that play a part like animals. क्या? What? उनका पति बनकर के बैठता है नेपाल में। He becomes their lord in Nepal. उस नेपाल में मम्मा जाकर के पार्ट बजाती है। मम्मा गोस एंड प्लेस अ पार्ट इन दैट नेपाल। नई दुनिया की पालना करने का पार्ट। कौन सी नई दुनिया? द पार्ट ऑफ सस्टेनिंग द न्यू वर्ल्ड। विच न्यू वर्ल्ड? जो एडवांस पार्टी की नई दुनिया 75 से शुरू होती है। इट इज द न्यू वर्ल्ड ऑफ द एडवांस पार्टी विच स्टार्ट्स फ्रॉम द ईयर 1976। उस एडवांस पार्टी की दुनिया में 75 से मम्मा विशेष पार्ट बजाती है। मम्मा प्लेज अ स्पेशल पार्ट इन दैट वर्ल्ड ऑफ द एडवांस पार्टी फ्रॉम द ईयर 1976। लेकिन बताया वो असल अभी घूंघट में। बट इट हैज बीन सेड दैट शी इज नाउ अंडर अ वेल। माना? व्हाट डज इट मीन? सबके सामने प्रत्यक्ष नहीं है। She isn't revealed before everyone. तो क्या देखा? So, what did the messenger see? बाबा ने तो कह दिया कि तुम्हारी माँ अभी घूंघट में है। बाबा said, your mother is now under a veil. मैं संदेशी ने क्या देखा? सामने एक बहुत सुंदर रूम था। Then the messenger saw there was a very beautiful room in front of her. वहाँ एक बड़ी साज भरी मीठी आवाज और मीठी मीठी खुशबू आ रही थी। A very melodious, sweet sound and a sweet fragrance were coming from there. रूम में लाइट के पर्दे लगे हुए थे।
curtains of light were hanging in that room. काहे के पर्दे? Curtains made of what? लाइट के पर्दे लगे हुए थे. Curtains of light were hanging. तो जैसे मैं आगे बढ़ी तो अब पर्दा धीरे धीरे अपने आप खुलने लगा. So, as I moved forward slowly, the curtains opened by themselves. काहे का पर्दा? लाइट बंद. Curtains made of what? Students, curtains of light. What does light mean? The light of knowledge. ज्ञान की लाइट के पर्दे उस रूम में लगे हुए थे. The curtains of the light of knowledge were hanging in that room. और वो संदेशी को बंद दिखाई पड़ रहे थे. क्या? And the messenger found them closed. What? पर्दे. The curtains. तो जैसे जैसे संदेशी उस रूम की तरफ मम्मा को खोजने के लिए आगे बढ़ी. So, as the messenger moved ahead towards that room in search of mamma, तो धीरे धीरे वो पर्दे अपने आप खुलने लगे. Slowly, the curtains opened by themselves. मानो कोई ज्ञान के राज संदेशी की बुद्धि में भी धीरे धीरे खुल रहे थे. It means that some secrets of knowledge were opening in the intellect of the messenger slowly. तो देखा कि सामने मम्मा बहुत बहुत transparent बैठी थी. So she saw that mamma was sitting in front in a very transparent form. कैसी बैठी थी? Transparent बैठी थी. फरिश्ते कैसे दिखाई जाते हैं? How was she sitting? She was sitting in a transparent form. How are angels shown? फरिश्ते लाइट की दिखाई जाती है, ट्रांसपेरेंट दिखाई जाती है. Angels are shown as light. They are shown to be transparent. कहते हैं ना, जो भी ऑफिस का कारोबार है उसको पारदर्शी बनाओ. It is said in the logic world, isn't it? Make the work in the office transparent, पारदर्शी. प्रधानमंत्री भी क्या कहते हैं? What does even the Prime Minister say? पारदर्शी का मतलब? What does transparent mean? कोई चीज स्पष्ट नजर आए, ये ऐसी. Anything should be visible clearly. That it is like this. तो देखा सामने मम्मा बहुत बहुत transparent बैठी है. So, she saw that mamma was sitting in front in a very transparent form. मैंने मम्मा का ऐसा पहली बार भी देखा. I saw such a form of mamma for the first time. कैसा रूप? Which form? ज्ञान की लाइट से तरोताजा ट्रांसपेरेंट रूप पहली बार देखा. I saw for the first time the transparent form fresh with the light of knowledge. क्यों? पहले मम्मा ज्ञान नहीं सुनाती थी क्या? Why? Didn't mamma used to narrate knowledge earlier? अरे सन 65 से पहले जब मम्मा ने शरीर छोड़ने से पहले क्या मम्मा ज्ञान नहीं सुनाती थी? अरे डिंट मम्मा बिफोर लीविंग हर बॉडी इन द ईयर 1965 यूज्ड टू नरेट नॉलेज. ज्ञान की लाइट मारती थी ना? शी यूज्ड टू रेडिएट द लाइट ऑफ नॉलेज डिंट शी. तो उसमें और आज में क्या अंतर दिखाई पड़ा? सो What difference was visible between her form of those days and today? मैंने मम्मा का ऐसा रूप पहली बार ही देखा जो इतना तेजो में एकदम बहुत पावरफुल और लकफुल दोनों का बैलेंस था. आई सॉ फॉर द फर्स्ट टाइम सच अ फॉर्म ऑफ मम्मा विच वॉज सो रेडियंट and a balance of being very powerful and loving. Yo? Why? ये ज्ञान की लाइट में अंतर क्यों पड़ गया? Why did this difference arise in the light of knowledge? नहीं समझ में आ रहा. Aren't you able to understand? अरे? हाँ, 65 से पहले मम्मा में सिर्फ बेसिक नॉलेज थी. अरे स्टूडेंट्स इन द एडवांस यस बिफोर द ईयर 1965 Mamma had just the basic knowledge. और अब सिर्फ एडवांस नॉलेज ही नहीं है. And now, students, the advanced knowledge.
नाउ इट इज इन जस्ट द एडवांस नॉलेज. लेकिन जिस छोटी बच्ची में मम्मा प्रवेश करके पार्ट बजाती है वो बच्ची अभी अनुभवी भी हो चुकी है. बट द स्मॉल डॉटर इन होम मम्मा एंटर्स एंड प्लेज अ पार्ट हैज नाउ बिकम एक्सपीरियंस्ड एज वेल. क्या वॉट? अनुभव भी तो लाइट मारता है. एक्सपीरियंस ऑल्सो रेडिएट्स लाइट. उसकी भी तो चमक होती है. इट ऑल्सो हैज अ शाइन. तो इतना तेजो में एकदम बहुत पावरफुल और लवफुल दोनों का बैलेंस था. सो इट वॉज वेरी रेडियंट. देर वॉज अ बैलेंस ऑफ बोथ बींग कम्प्लीटली पावरफुल एंड लविंग. मम्मा कुछ भी बोल नहीं रही थी. मम्मा वॉजंट सेइंग एनीथिंग. सिर्फ मुस्करा रही थी. शी वॉज जस्ट स्माइलिंग. लो बाबा भी मुस्करा रहे थे. लो बाबा वॉज स्माइलिंग. मोहिनी संदेश जी को देखकर. ऑन सीइंग द मैसेंजर मोहिनी. और मम्मा भी मुस्करा रही थी. क्यों? एंड मम्मा वॉज ऑल्सो स्माइलिंग. वाई? रात भरी मुस्कान को क्यों छोड़ रहे थे संदेश जी के सामने. Why were both giving out a smile full of secrets in front of the messenger? क्योंकि संदेशी को असली राज का जो एडवांस का राज है मम्मा बाबा के बारे में वो उनको पता नहीं था. कौन सा राज? It is because the messenger didn't know the secret about मम्मा and बाबा in the advance party. Which secret? कि मम्मा और बाबा बल शरीर छोड़ गए हैं लेकिन दोनों कोई न कोई ब्राह्मण बच्चों में प्रवेश होकर के साकार सृष्टि पर पाठ बजाए रहे हैं. ये उस संदेशी को और संदेशी को भेजने वालों को पता नहीं था. दैट ऑल्दो मम्मा एंड बाबा हैव लेफ्ट देयर बॉडी बोथ ऑफ देम हैव एंटर्ड सम और अदर ब्राह्मण चिल्ड्रन एंड आर प्लेइंग देयर पार्ट इन द कॉर्पोरियल वर्ल्ड द मैसेंजर And those who sent the messenger didn't know this. तो मैंने कहा बाबा आज मम्मा बोलती नहीं है. So I said, Baba, today mamma isn't speaking. पहले तो मम्मा बहुत बोलती थी. Earlier, mamma used to speak a lot. वाणी चलाती थी. She used to narrate the वाणी. Advance party में भी पहले बोलती थी. Earlier, she used to speak in the advance party too. वाणी चलाती थी. She used to narrate the वाणी. अभी? Now? आज मम्मा बोलती नहीं है ये क्या बात है? Today, mamma isn't speaking. What is happening? तो बाबा खुद कराए. So, बाबा smiled. और ताली बजाई तो क्या देखा मम्मा के आसपास और भी समान शक्तियाँ साथ में आकर खड़ी हो गई. And clapped. So, what I saw was Some more equal shaktis came and stood beside mamma. जो मम्मा समान जो भी भुजाएं थी वो आकर के All cooperative arms equal to mamma came साथ में आकर खड़ी हो गई. And stood beside her. वो सीन ऐसे लगता था जैसे शक्ति माँ अपनी सेवना के साथ खड़ी हुई है. That scene appeared as if mother shakti was standing with her army. Shakti, meaning consort of Shiv, literally means power. और बाबा सामने. And Baba was standing in front of them. बाबा के हाथ से जैसे रेज निकल रही है जो सब शक्तियों पर पड़ रही. It appeared as if rays were emerging from Baba's hand and falling on all the shaktis. क्या कहा? What has been said? उन शक्तियों को जो रेजेस मिल रही हैं ज्ञान की वो किससे मिल रही है? The rays of knowledge which the shaktis were receiving, from whom were they receiving it? है? बाप से सिर्फ नहीं. Someone said, from the father, not just from the father. बाबा से. From Baba. बाबा से उन शक्तियों को ज्ञान की रेजेस मिल रही हैं. Those shaktis are receiving the rays of knowledge from Baba. Rays निकल रही हैं जो सब शक्तियों पर पड़ रही हैं. Rays are emerging
एंड आर फॉलिंग ऑन ऑल द शक्तिज। जैसे जैसे ये सीन खुलता गया तो चारों तरफ से धीमी धीमी आवाज आने लगी। As this scene came into view, a low voice started coming from all the four directions. तो मैं सुनने लगी कि आवाज क्या है। So I listened to what the sound was. आवाज थी माँ माँ माँ, ओ माँ ओ माँ, ऐसी आवाजें चारों तरफ से आने लगी। The sound was mother mother mother, ओ mother ओ mother, such sounds started emerging from all the four directions. क्या अपना निवृत्ति मार्ग है या प्रवृत्ति मार्ग? बाबा कितनी भी उछल कूद मचाए ले। What is our path, a path of renunciation or a household path? Students, household path. However much Baba may struggle, अकेले बाबा के द्वारा अनुष्ठान संपन्न होने वाला है नहीं। The task isn't going to be accomplished through Baba alone. तो चारों तरफ से बच्चे और समझदार बन गए। So the children from all the four directions have now become intelligent. क्या समझदार बन गए? कि माँ का आवाहन किए बगैर काम चलेगा नहीं। तो सबके अंदर से आवाज निकल रही थी। In what way have they become intelligent? They know that the task won't be accomplished without invoking the mother. So, this sound was emerging from within everyone. कि मम्मी बाबा की गांठ जुड़ी हुई दिखाई पड़े। That the knot, gaunt or relationship between mummy and baba should appear to be tied. कौन सी गांठ? Which knot? बुद्धि की गांठ जुड़ी हुई दिखाई पड़े और वो प्रैक्टिकल में दोनों सामने नजर आए। The knot of the intellect should appear to be tied and both of them should appear in front of us in practice. तो माँ ओ माँ ऐसी आवाजें चारों तरफ से आने लगी। So mother ओ mother, such sounds started coming from all the four directions. आवाजें सुनते ऐसे लगा जैसे सभी शक्तियाँ उन्हीं आवाजों में ही खो गई हो। By listening to the sound, it appeared as if all the shaktis were lost in those very sounds. ये सीन बहुत पावरफुल, सुंदर और प्यारा लग रहा था। This scene was appearing very powerful, beautiful and lovely. उसके बाद ये दृश्य समाप्त हो गया। Thereafter, this scene ended. बाबा ने मम्मा की तथा सभी दादियों की ये साक्षात्कार मूर्ति से दिखाई। बाबा शोड दिस विजन फॉर्म स्टेज ऑफ मम्मा एंड ऑल द दादीज और कहा कि देखो इन सब की दृष्टि में बुद्धि में यही है कि बाबा का सूक्ष्म वाइब्रेशन हर आत्मा तक पहुँचे। एंड सेड लुक इट इज इन द विजन एंड इंटेलेक्ट ऑफ ऑल ऑफ देम दैट द सटल वाइब्रेशंस ऑफ बाबा शुड रीच एवरी सोल। फिर मैंने मम्मा से पूछा कि मम्मा आज बाबा ने ये सीन क्यों दिखाया। Then I asked Mamma, Mamma, why did Baba show this scene today? So Mamma boli, Baba se poochho. Then Mamma said, ask Baba. Mere se kyun pooch rahi ho? Why are you asking me? Mamma Baba ki or ishara kar rahi thi. Mamma was pointing towards Baba. Baba ne kaha, aaj jo tum apni maa se milne ke liye aayi ho. Baba said, today you have come to meet your mother. आज आपस में चिटचैट करो। So have a chit chat with each other. मैं अभी आता हूँ। I will be back in a moment. ऐसे कह के बाबा कहीं चला गया। Saying so, Baba went somewhere. मम्मा और हम सब सखियाँ रह गईं। मम्मा and all of us friends were left. तो हमने कहा कि मम्मा सभी पूछते रहते हैं कि आप कहाँ हो। So I said, Mamma, everyone keeps asking, where are you? क्या? कौन सभी पूछते रहते? What? Who all keep asking? Basic knowledge वाले भी सभी पूछते रहते हैं। All those who follow the basic knowledge also keep asking. कि मम्मा आप
कहाँ हो? और एडवांस नॉलेज वाले? मम्मा वेयर आर यू एंड व्हाट अबाउट दोज हु फॉलो द एडवांस नॉलेज? पूरे पूछते वो भी पूछ रहे हैं। डोंट दे आस्क, दे आर ऑल्सो आस्किंग। पूछते रहते हैं बाबा से, क्या पूछते रहते हैं? मम्मा कहाँ है? दे कीप आस्किंग बाबा। व्हाट डू दे कीप आस्किंग? वेयर इज मम्मा? तो मम्मा ने कहा कि बाबा ने कहा ना, क्या कहा बाबा ने? सो मम्मा सेड दैट बाबा हैज सेड, हैजंट ही? व्हाट डिड बाबा से? मम्मा ने क्या कहा? मम्मा ने कहा अरे तुमको इसका जवाब बाबा ने दिया ना, क्या जवाब दिया बाबा ने? व्हाट डिड मम्मा से? मम्मा सेड अरे बाबा गेव अ रिप्लाई टू यू अबाउट दिस, डिडंट ही? व्हाट रिप्लाई डिड बाबा गिव? अरे आप ये अभी भूल गए, मम्मा संकट में है। अरे हैव यू फॉरगॉटन सो सून? मम्मा इज अंडर अ वेल। मम्मा अभी तुमको पूरी पूरी सही तरीके से दिखाई अभी नहीं दिखाई पड़ेगी। मम्मा वोंट बी विजिबल टू यू कम्प्लीटली एंड प्रॉपरली नाउ। बाबा ने कहा ना कि मम्मा घूमट घूमट में है, फिर बार बार वही बात क्यों पूछ रही हो? बाबा सेड दैट मम्मा इज अंडर अ वेल, डिडंट ही? देन व्हाई आर यू आस्किंग द सेम थिंग अगेन एंड अगेन? जब बाबा को प्रत्यक्ष करना होगा। व्हेन बाबा विशेस टू रिवील हर? किसको? मम्मा को। तू कर देगा? हुम? मम्मा। देन ही विल। अभी बाबा ने सब बच्चों को घूंघट में रखा हुआ है, क्या कहा? नाउ बाबा हैज केप्ट ऑल द चिल्ड्रन अंडर अ वेल, व्हाट हैज बीन सेड? सिर्फ मम्मा को नहीं घूंघट में रखा हुआ है। नॉट जस्ट मम्मा हैज बीन केप्ट अंडर अ वेल, लेकिन सब बच्चों को घूंघट में रखा हुआ है। बट ऑल द चिल्ड्रन हैव बीन केप्ट अंडर अ वेल। भले अव्यक्त वाणी में घोषणा कर दी कि तीन सीट फिक्स हो गई है, कौन कौन सी? Although it has been declared in the Avyaktvani that three seats have been fixed, which ones? Brahma, Babu, and Jagdamba. Of Brahma, the father, and Jagdamba. Naam to tino ko le diya usme Jagdamba, maa ki baaki bhi bol di. The names of all the three were taken. The subject of Mother Jagdamba was also mentioned. लेकिन ये नहीं कहा कि तीनों को प्रत्यक्ष कर दिया है। बट इट हैजंट बीन सेड दैट ऑल द थ्री हैव बीन रिवील्ड। दो तो पहले से ही प्रत्यक्ष थे। टू वर ऑलरेडी रिवील्ड। क्या? व्हाट? दो तो पहले से ही प्रत्यक्ष थे। कौन दो? नहीं। टू वर ऑलरेडी रिवील्ड विच टू? स्टूडेंट सेड समथिंग। नो। ब्रह्मा जो विष्णु और बा। ब्रह्मा हु बिकम्स विष्णु एंड द फादर। ब्रह्मा तो विष्णु बनने वाली मूर्ति और बाप, इन दो को तो संक्षेपण से ही डिक्लेयर किया हुआ है। द पर्सनैलिटी विच इज ट्रांसफॉर्म्ड फ्रॉम ब्रह्मा टू विष्णु एंड द फादर, दीज टू हैव बीन डिक्लेयर्ड सिंस द ईयर 1976 इटसेल्फ। ज्ञानी तो आत्मा बच्चे जानते हैं, दूसरा कोई इस बात को नहीं जान सकता। The knowledgeable soul children know this. Nobody else can know this. तो अभी बाबा ने सब बच्चों को घूंघट में रखा हुआ है। So, now Baba has kept all the children under a veil. माना? ये क्लियर कर दिया। It means that it has been made clear. कि सिर्फ बाबा बच्चों के सामने है। That only Baba is in front of the children. लेकिन और कोई भी मूर्ति बच्चों के सामने नहीं। And no other personality is in front of the children. तो मैंने कहा ये घूंघट कब तक चलेगा? So I said, how long will this veil continue? जल्दी जल्दी माला प्रत्यक्ष होनी चाहिए ना? The rosary should be revealed fast, shouldn't it? ये घूंघट कब तक चलेगा? संदेश ने पूछा। How long will this veil continue? The messenger asked. तो कहा कि जब तक आप तैयार हो। So she replied, until you are ready. क्या? What? ये घूंघट कब तक चलेगा? How long will this veil continue? जब तक आप लोग तैयार हो तब तक ये घूंघट चलता रहेगा। This veil will continue
अंटिल यू पीपल आर रेडी। फिर दीदी बोली कि हम तो आप सबका इंतजार कर रहे हैं। कौन सी दीदी? देन दीदी सेड वी आर वेटिंग फॉर ऑल ऑफ यू। विच दीदी? मनमोहिनी दीदी। मनमोहिनी दीदी बोली कि हम तो आप सबका इंतजार कर रहे हैं। शी सेड वी आर वेटिंग फॉर ऑल ऑफ यू। आप लोग तो कोई तैयारी नहीं हो रहे हो। नन ऑफ यू पीपल आर गेटिंग रेडी एट ऑल। कितनी देर लगाओगे? हाउ लॉन्ग विल यू टेक? तो उधर से चंद्रमणि दादी कहती हैं, हाँ अब तो तैयार होना चाहिए ना। सो दादी चंद्रमणि सेज फ्रॉम दैट साइड, यस नाउ यू शुड बी रेडी शुडंट यू। ये चंद्रमणि दादी, ये मनमोहिनी दीदी, ये मम्मा, ये सब बोल रही है एडवांस पार्टी में। दिस चंद्रमणि दादी, दिस मनमोहिनी दीदी, दिस मम्मा, ऑल ऑफ देम आर स्पीकिंग इन द एडवांस पार्टी। तो एडवांस पार्टी ऊपर हुई या नीचे हुई? ठीक है। सो इज द एडवांस पार्टी अबाव और इज इट बिलो? समवन सेड बिलो। इज इट बिलो? तो चंद्रमणि दादी नीचे है एडवांस पार्टी में। सो इज चंद्रमणि दादी बिलो इन द एडवांस पार्टी? नहीं है। कमाल है, बंगलोर में तो लास्ट में इंचार्ज बन करके गई थी। इजंट शी? स्टूडेंट्स शी इज। इट्स अ वंडर। शी वॉज द सिस्टर इन चार्ज ऑफ बैंगलोर इन द एंड टाइम। तो बंगलोर में कहीं है क्या? सो इज शी समवेयर इन बैंगलोर? नहीं। नो। अरे बंगलोर में शरीर छोड़ा था तो बंगलोर में नहीं होंगी। अरे शी लेफ्ट हर बॉडी इन बैंगलोर, सो वोंट शी बी इन बैंगलोर? आत्मा तो कहीं शरीर छोड़ कर भी चली जाती है। द सोल इन फैक्ट लीव्स द बॉडी एंड गोज एनी वेयर। चंद्रमणि दादी कहाँ की थी? टू विच प्लेस डिड दादी चंद्रमणि बिलोंग? बंगलोर की थी। बंगलोर की तो लास्ट में इंचार्ज बन गई टिक्कर दादी ने जब शरीर छोड़ दिया। डिड शी बिलोंग टू बैंगलोर? शी बिकेम द सिस्टर इन चार्ज ऑफ बैंगलोर इन द लास्ट वेन टिक्कन दादी लेफ्ट हर बॉडी। क्या? वॉट? थोड़े दिन के लिए इंचार्ज बनी थी। शी बिकेम द सिस्टर इन चार्ज फॉर सम डेज। लेकिन थी कहाँ की? पंजाब की थी। हाँ जी। बट टू विच प्लेस डिड शी बिलोंग? स्टूडेंट्स पंजाब। शी बिलोंग्ड टू पंजाब। यस। तो चंद्रमणि दादी कहती है, हाँ अब तो तैयार होना चाहिए ना। सो दादी चंद्रमणि सेज, यस नाउ यू शुड बी रेडी शुडंट यू। समय आकर के पहुँचा है। द टाइम हैज अराइव्ड। अब इन सब के प्रत्यक्ष होने का समय आकर पहुँचा है। नाउ द टाइम हैज कम फॉर ऑल ऑफ देम टू बी रिवील्ड। किसने कहा? हु सेड दिस? ये किसने कहा समय आकर पहुँचा है? हु सेड दैट द टाइम हैज अराइव्ड? चंद्रमणि दादी ने कहा कि अब लास्ट समय आ गया, कब तक हम इंतजार करेंगे? दादी चंद्रमणि सेड इट। नाउ द लास्ट टाइम हैज अराइव्ड, हाउ लॉन्ग विल वी वेट? तो हर एक मुस्करा मुस्करा के बोल रहा था। सो एवरीवन वाज स्पीकिंग विद अ स्माइल। तो ब्रजेंद्रा दादी उधर से कहे, हाँ होना तो चाहिए। ब्रजेंद्रा दादी सेड फ्रॉम देयर, यस इट शुड हैपन। मैंने कहा इतना तो हम लोग योग लगाते हैं, सेवा करते हैं, कितनी कितनी देश विदेश में सेवा फैल गई है। आई सेड वी हैव सो मच योग, वी डू सर्विस, द सर्विस हैज स्प्रेड सो मच विद इन द कंट्री एंड अब्रॉड। कितने योग के प्रोग्राम हो रहे हैं, आखिर हम लोग भी क्या करेंगे? सो मेनी प्रोग्राम्स ऑफ योगा आर टेकिंग प्लेस, अल्टीमेटली व्हाट कैन वी पीपल डू? बाबा को ही तो पर्दा खोलना है। बाबा हैज टू ओपन द कर्टन हिमसेल्फ। हमारे योग लगाने से तो पर्दा वर्दा कुछ खुलता नहीं। द कर्टन डजंट ओपन थ्रू अवर योग। बाबा ही तो रिजल्ट देगा। बाबा हिमसेल्फ विल गिव द रिजल्ट। तो दीदी कहती है बाबा तो रिजल्ट आज भी दे दे। और सी दीदी? सो दीदी सेज बाबा कैन अनाउंस द रिजल्ट इवन टुडे। विच दीदी? मनमोहिनी दीदी कहती है कि
कि बाबा तो रिजल्ट आज ही दे दे। मनमोहिनी दीदी सेज दैट बाबा कैन अनाउंस द रिजल्ट टुडे इटसेल्फ। लेकिन रिजल्ट सुन सकोगी? बट विल यू बी एबल टू हियर इट? क्या? व्हाट? कौन सा रिजल्ट? विच रिजल्ट? बच्चों के तैयार होने का रिजल्ट बाप दादा तो आज भी दे दे। बाप दादा कैन गिव द रिजल्ट ऑफ द चिल्ड्रंस रेडीनेस इवन टुडे। कि कौन कौन पास में आनर होने वाले आज की लिस्ट में पहली माला में प्रत्यक्ष होने वाले हैं। एज टू हु आर गोइंग टू पास विद ऑनर इन द लिस्ट ऑफ द 8 हु आर गोइंग टू बी रिवील्ड इन द फर्स्ट रोजरी। और वो रिजल्ट आज अगर दे दे तो सुनकर के होल्डर तो नहीं हो जाएगा? एंड इफ ही डिक्लेयर्स दैट रिजल्ट टुडे वोंट देयर बी अ कमोशन बाय लिसनिंग टू दैट? घबराहट तो पैदा नहीं हो जाएगी? वोंट यू बी एजिटेटेड? या हार्ट फेल तो नहीं होने लगेंगे? और वोंट यू हैव हार्ट फेलियर? सुन सकोगी? विल यू बी एबल टू हियर इट? कितने का? Who said this? Manmohini Didi. Didi Manmohini said it. Manmohini Didi ne kaha. Didi Manmohini said. Ki result to aaj bhi de de baap dada. Lekin jo result aaj denge, wo tum sun sakogi. Baap dada can give the result today itself, but the result he gives today, will you be able to hear it? इतनी सहन शक्ति धारण की है या सुनते ही हार्ट फेल हो जाएगा? हैव यू इम्बाइब्ड सच टॉलरेंस और विल यू सफर अ हार्ट फेलियर सून आफ्टर लिसनिंग टू इट? मैंने कहा सुनने की शक्ति भी मिल जाएगी। आई सेड आई विल ऑल्सो गेट द पावर टू लिसन। अभी नहीं है। नाउ आई डोंट हैव इट। अभी सुनने की शक्ति नहीं है लेकिन आगे चल करके मिल जाएगी। Now I don't have the power to listen, but I will get it in future. As you kept chattering, so mamma muskarayi aur kaha ki aap sabko baba ne kis vishesh kartavya ke liye nimitt banaya hai. In this way, the chit-chat was going on. Then mamma smiled and said, "For which special task has baba made all of you instruments?" Mamma ne kya kaha? What did mamma say? Sadharan roop se nahi kaha. Kaise kaha? She didn't speak in an ordinary way. How did she speak? Muskurate hue kaha. She spoke with a smile. Mamma muskurayi aur kaha ki aap sabko baba ne aap sabko mane kisko? Mamma smiled and said that baba has made all of you instruments. All of you means whom? Didi, dadi, dadaon ko. दीदी दादी दादास जो भी बेसिक वाले हैं उनको। ऑल दोज हु फॉलो द बेसिक नॉलेज। सबको बाबा ने किस विशेष कर्तव्य के लिए निमित्त बनाया है? बाबा हैज मेड ऑल ऑफ देम इंस्ट्रूमेंट्स फॉर विच स्पेशल टास्क? मैंने कहा मम्मा नई दुनिया की स्थापना और पुरानी दुनिया का विनाश कराने के लिए निमित्त बनाया है। आई सेड मम्मा वी हैव बीन मेड इंस्ट्रूमेंट्स for the establishment of the new world and for the destruction of the old world. 24/6/2002 ki sandesh ka dusra page. Second page of the message dated 24/6/2002. To mamma ne kaha ek sat dharma ki sthapna aur anek adharma vinash ke liye aap nimitt ho. So mamma said you are instruments for the establishment of one true religion and for the destruction of many unrighteous religions. काहे के लिए निमित्त हो? For what are you instruments? एक सत्य धर्म की स्थापना और अनेक अधर्मों का विनाश करने के लिए आप निमित्त हो. You are instruments for the establishment of one true religion and for the destruction of many unrighteous religions. Lekin ye kaam hoga kaise? But how will this task be accomplished? Kya kaha? What has been said? Ye pata hai tumko ki sab dharm ki sthapna aur anek dharmon ka anek adharmon ka vinash ye kaise hoga?
Do you know how the establishment of the true religion and the destruction of many unrighteous religions will take place? इसका कुछ नक्शा बुद्धि में बैठा हुआ है? Is any blueprint of that in your intellect? जब तक आप सभी एक मत, एक रस, एकता के सूत्र में बंधे हुए नहीं होंगे, तब तक Until all of you are bound in the thread of one opinion, a uniform stage and unity. Bangalore wale dhyan se sun lo. Those from Bangalore listen carefully. Chahe nimitt ho aur chahe gair nimitt ho. Whether you are instruments or not. Kya tha? What has been said? Ek mat hogi. If there is one opinion. Ek dharm hoga, ek hi jaisi dharna hogi. One religion. If there is similar dharna, meaning to put in practice the divine virtues and the knowledge. Ek jaisi sabki bhasha hogi, bhasha mein bhi koi takrav na ho. If everyone's language is the same, there should be no clash even in the language. Mat, mana vibration mein bhi koi takrav na ho aapas mein. The opinions, meaning there shouldn't be any clash in the vibrations either. मेरी गीता पाठशाला तेरी गीता पाठशाला माई गीता पाठशाला युव गीता पाठशाला मेरा मधुबन तेरा मधुबन माई मधुबन युवा मधुबन ये सब टकराव की बातें हैं. ऑल दीज आर टॉपिक्स ऑफ क्लैशेस. इसलिए बोला जब तक आप सभी एक मत एक रस एकता के सूत्र में बने हुए नहीं होंगे. दैट इज व्हाई इट हैज बीन सेड Until all of you are bound in the thread of one opinion, one uniform stage, unity, तब तक एक सद्धर्म की स्थापना कैसे होगी? How will the one true religion be established? माना, जो ग्रुप्स या जो भी आत्में इस तरह की अनेकता में बंधी हुई दिखाई देंगी. It means that whichever groups or whichever souls will be visible to be bound in this kind of diversity or appear to be fighting and quarreling, they won't be able to become instruments in the establishment of the true religion. Neither can they become that themselves, nor can they make their friends and companions such. कौन सा ग्रुप होगा? कौन सा ग्रुप होगा? इसका उल्टा कर दो. Which group will it be? Which group will it be? Make it just the opposite of this. हम ब्राह्मण परिवार में से ही वो ग्रुप निकलेगा. That group will emerge from our Brahmin family itself. जो एक के रस में रसा हुआ हो. The group which is immersed in the joy of being with the one. एक के मत में भिदा हुआ हो. Which is bound in the opinion of the one. एकता के सूत्र में बंधा हुआ हो. Which is threaded in the string of unity. एक सत्धर्म की स्थापना करेगा. And which will establish the one true religion. जैसे ज्ञान एक है. Just as the knowledge is the same. ज्ञान दाता एक है. There is one giver of knowledge. कि दो चार ज्ञान दाता एक है. और आर देर टू और फोर. देर इज वन गिवर ऑफ नॉलेज. ऐसे जब आप सब एक रस है एक मत है एक की लगन में मगन एक बाप दूसरा न कोई ऐसी स्थिति तक पहुँचेंगे. सिमिलरली व्हेन ऑल ऑफ यू रीच अ स्टेज वेयर एवरीवन हैज अ यूनिफॉर्म स्टेज Everyone has one opinion. Everyone is lost in the affection of the one father and no one else. तब ये ड्रामा पूरा होगा. Then this drama will be over. और तब वो चेहरे पर टच होने लगे. And then the faces will start to be revealed. बच्चों की प्रत्यक्षता शुरू हो जाएगी. The revelation of the children will begin. क्या? What? बच्चों की प्रत्यक्षता शुरू हो जाएगी. माना माला भी प्रत्यक्ष होने लगी. The revelation of the children will begin. It means that the rosary will also start to be revealed. मम्मा ने कहा. मम्मा said. देखो बच्ची. Look daughter. क्या कहा?
What was said? अनेक धर्मों की शूटिंग हो रही है ना? The shooting of many religions is taking place, isn't it? ब्राह्मण परिवार में चाहे बेसिक हो चाहे एडवांस वाला ग्रुप हो, दोनों ही ग्रुप में सब धर्मों के बैठे हुए हैं ना? In the Brahmin family, whether it is the basic knowledge group or the advanced group, souls belonging to all the religions are sitting in both the groups, aren't they? Or are they belonging to only one true religion? The souls belonging to all the religions are sitting here. Now, nothing is clear. Everyone says, we are firm in the ancient deity religion. लेकिन निशानी अभी बता दी. But the indication has been given now. क्या निशानी बता दी? What is the indication that has been given? अगर आपस में लड़ झगड़ हो रही है, एक के मत में बंधे हुए नहीं है, एक के रस में रहते हुए नहीं है, एक की लगन में मगन नहीं है, तो वो एक सद्धर्म की स्थापना के निमित्त नहीं बन सकते. If they are fighting or quarreling amongst themselves, if they are not bound in the opinion of the one, if they are not immersed in the joy of being with the one, if they are not lost in the affection of the one, then they can't become instruments in establishing the one true religion. Mamma ne misal diya. Mamma gave an example. Mamma ne kaha dekho bachchi ladai hoti hai to charon taraf se ghirao dalte. Mamma said, look daughter, when there is a war, then a siege is laid from all the four directions. Yeah. What? कोई किला जीतना होता है ना? If a fort is to be conquered, तो जो जीतने वाली सेना है, जो बाहर से आक्रमण करती है, वो क्या करती है? What do the victorious armies that attack from outside do? वो चारों तरफ से घेर करके, घेराव डाल करके आक्रमण करने की तैयारी करती है. They surround the fort from all the four directions. And after surrounding the fort, they make preparations to attack. सब तरफ से अटैक करते हैं. They attack from everywhere. क्या? What? चारों तरफ से किले में अटैक होने लगे. सब धर्म की स्थापना करने वाले किले में. If the fort, which establishes the true religion, is attacked from all the four directions, और अंदर किले के अंदर बैठने वाले आपस में झगड़ रहे हो, फूट पड़ी हुई हो. एंड इफ दोज सिटिंग इनसाइड द फोर्ट आर फाइटिंग अमंगस्ट ईच अदर, इफ देयर इज डिसयूनिटी, तो सद्धर्म की स्थापना कर हो जाएगी. विल द ट्रू रिलीजन बी एस्टैब्लिश्ड? नहीं हो सकती ना. इट कांट, कैन इट? बताया. इट वॉज सेड, तो आप बच्चे भी जब तक ये एकता का घेराव नहीं डालेंगे. Until you children lay the siege of unity, एक सूत्र में नहीं बनेंगे. सूत्र माने? Until you are bound in one thread, thread means what? एक ज्ञान के सूत्र में. In a single thread of knowledge, जो एक की आवाज वो सब की आवाज. Whatever is the voice of the one, it should be the voice of everyone. जो एक का वाइब्रेशन वो सब का वाइब्रेशन. Whatever are the vibrations of the one, they should be the vibration of everyone. ये नहीं एक कुछ कह रहा है और करने वाले का दूसरा कर रहे हैं. It shouldn't be that the one is saying something and those who do are doing something else. एक कान से सुनते हैं, दूसरे कान से निकाल देते हैं. They listen through one ear and leave it through the other. परवाह ही नहीं करते. They don't care at all. चाहे कितनी भी बार डायरेक्शन मिलता रहे. They may keep receiving directions any number of times. उनको ध्यान देना ही नहीं है. But they won't pay attention at all. क्योंकि दूसरे धर्म में कन्वर्ट होना है. Because they have to convert to other religions. तो बताया. So it has been said. जैसे लड़ाई होती है, चारों तरफ से घेराव डालते हैं, सब तरफ से अटैक करते हैं, तो आप बच्चे भी जब तक ये एकता का घेराव नहीं डालेंगे. फॉर एग्जाम्पल, वेन देर इज अ वॉर, अ सीज इज लेड फ्रॉम ऑल द फोर डायरेक्शंस, एन अटैक इज लॉन्च्ड फ्रॉम एवरीवेयर. सो अंटिल यू चिल्ड्रन ले द सीज ऑफ यूनिटी, एक सूत्र में नहीं.
नहीं बनेंगे। सूत्र माना? Until you are bound in one thread, thread means what? एक का डायरेक्शन का सूत्र कहो, एक के ज्ञान का सूत्र कहो। Call it the thread of the directions of the one, call it the thread of knowledge of the one. एक के लब का धागा कहो, उसमें जब तक नहीं बनेंगे, एक रस स्थिति में स्थित नहीं होंगे, तब तक हिलते रहेंगे। Call it the thread of love for the one, until you are bound in it, until you become constant in the uniform stage, you will keep shaking. और जो खुद हिलता रहेगा वो दूसरों को भी खराब करता रहेगा। And the one who himself keeps shaking will keep spoiling the stage of the others too. इधर आओ, हम तुम्हें नई बात बताएं। क्या बात? ये लड़ाई झगड़ा, ये ऐसे करता है, वो वैसे करता है। He will say, come here, I will tell you a new thing. What? This one fights, this one does this, that one does that. एक ऐसी स्थिति में स्थित नहीं होंगे, तब तक हिलते रहेंगे। Until you become constant in a uniform stage, you will keep shaking. बाबा मुझे कभी कभी दिखाता भी है। Sometimes, Baba shows me. किसने कहा? मम्मा। Who said this? Mamma. इस बात पे कौन बोल रहा है? Who is saying all these words? मम्मा बोल रही है, बाबा मुझे कभी कभी दिखाता भी है और बताता भी है। Mamma is speaking. Baba sometimes shows me and also tells me. लेकिन मैं देख सुन लेती हूँ। But I watch and listen. बाबा को भी रहम आता है और हमें भी रहम आता है। बाबा feels pity and I also feel pity. कि मेरे बच्चे ये सब क्या कर रहे हैं? What are all my children doing? एक सद्धर्म की स्थापना कर रहे हैं या आपस में ही लड़ झगड़ रहे हैं? Are they establishing the one true religion or are they fighting amongst themselves? आपस में लड़ने झगड़ने से क्या साबित होता है? What does fighting with each other prove? कि चाहे एडवांस हो चाहे बेसिक हो, अगर आपस में ही लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो सब आपस में मिलकर के एक दूसरे के ऊपर आक्रमण कर रहे हैं। That whether it is the advanced knowledge, whether it is the basic knowledge, if they are just fighting and quarreling with each other, then they are uniting with each other to attack one another. उन्हें ये पहचान भी नहीं आता। They don't realize at all. कि सद्धर्म की स्थापना का वो ग्रुप कौन सा है जो एक रस में चल रहा है? Which is the group that establishes the true religion, that has a uniform stage? एक ही मत पर चल रहा है। That is following the opinion of the one. एक ही डायरेक्शन पर चल रहा है, उन्हें पहचान में ही नहीं आ रहा। The group that is following the directions of the one, they are not able to recognize this at all. तो मम्मा ने कहा। So, mamma said. बाबा मुझे कभी कभी दिखाता भी है। Sometimes Baba shows me. बताता भी है। Tells me. लेकिन मैं देख लेती हूँ बच्चों को और बच्चों की स्थिति को सुन लेती हूँ। But I just observe the children and I hear about their condition. कि बच्चे ऐसे ऐसे कर रहे हैं। That they are doing this. बाबा को भी रहम आता है और हमें भी रहम आता है, किनके ऊपर? बाबा feels pity and I also feel pity. On whom? इन बच्चों के ऊपर। On these children. कि मेरे बच्चे क्या कर रहे हैं? Thinking, what are my children doing? तो दीदी बोलती है, मम्मा इन्हें कोई युक्ति बताओ। So, Didi says, Mamma, give them some method. Manmohini Didi ne kya bola? What did Didi Manmohini say? Mamma, in bachchon ko koi yukti batao. Mamma, give these children some method. Kya yukti batao? What method should you give them? Kuch jo inki samajh mein aa jaye. So that they could understand. Ki baba ke sahyogi vishesh vishesh hain, kon kon hain? जो एक रस स्टेज में चल रहे हैं। Who are the special helper hands of Baba who are moving ahead in a uniform stage? एक मत के धागे में पिरोए हुए चल रहे हैं और उनमें आपस में कोई खिचपिच नहीं है। Threaded in the thread of one opinion and there is no clash between them. आखिर सद्धर्म की स्थापना होनी है कि नहीं होनी है? होनी तो है। Ultimately, is the true religion going to be established or not? It is certainly going to be established.
तो जब सद्धर्म की स्थापना होनी है तो बाप के सहयोगी बच्चे भी तो विशेष सहयोगी बन रहे होंगे ना। सो व्हेन द ट्रू रिलीजन इज टू बी एस्टैब्लिश्ड देन द हेल्पर चिल्ड्रन ऑफ द फादर विल ऑल्सो बिकम एस्पेशली हेल्पफुल वोंट दे कि सारे ही लड़ाई लड़ रहे होंगे और विल ऑल ऑफ देम बी फाइटिंग नहीं समझ में आ रहा। Aren't you able to understand? अरे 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 आठ बच्चे सहयोगी निकलेंगे या नहीं निकलेंगे पहले निकलेंगे अरे फर्स्ट विल एट हेल्पफुल चिल्ड्रन इमर्ज और नॉट दे विल इमर्ज तो दीदी बोलती है मम्मा इन्हें कोई सी युक्ति बताओ जो ये सब एक मत एक अंत बन जाए एकता के सूत्र में बन जाए। सो दीदी सेज मम्मा गिव देम अ मेथड so that all of them unite in one opinion, attain a uniform stage and are bound in the thread of unity. So, mamma jaise kuch soch mein chali gayi. So, it appeared as if mamma started thinking something. Kya? What? Mamma ko bhi thoda sochna pada. Mamma also had to think a little. Mane mamma ki buddhi mein bhi pura clear? Clear nahi hai. It means that it isn't completely clear even in the intellect of mamma. So mamma jaise kuch soch mein chali gayi. So it appeared as if mamma started thinking something. Agar clear hota to kya karti? Had it been clear then what would she have done? To turant batati. She would have given the method immediately. So mamma kuch soch mein chali gayi mane manan chintan manthan mein chali gayi. So mamma started thinking something meaning she started thinking and churning fir mamma boli jaise jaise samay nazdeek aa raha hai waise waise vairagi ki jagah raag ki bhavna aur tera ki jagah mera par zyada badhta ja raha hai then mamma said as the time is nearing instead of a feeling of detachment the feeling of attachment and instead of the feeling of yours the feeling of mine is increasing. Kya? What? Tera jo hai sab kuch tera. Whatever is yours is yours. Agar mini madhubani mere ko samajhne ke liye mila hua hai. Even if I have been given a mini madhuban to look after. To kiska hai? Mera nahi hai. To whom does it belong? It is not mine. Kiska hai? Tera hai. Whose is it? It is yours. गीता पाठशाला भी जो माताओं को मिली हुई है वो मेरी नहीं है किसकी है द गीता पाठशाला विच द मदर्स हैव बीन गिवन इज नॉट माइन हूज इज इट तेरी है तो जिसकी है उनसे पूछ पूछ करके काम करना पड़े ना इट इज योर्स सो यू शुड एक्ट आफ्टर आस्किंग द वन टू होम इट बिलोंग्स शुडंट यू कैसे करना पड़ेगा हाउ शुड वी एक्ट हर कदम कदम पर डायरेक्शन लेना पड़े ना वी विल हैव टू टेक डायरेक्शंस एट एवरी स्टेप वोंट वी कि अपनी मनमानी जैसे चाहा वैसे कर लिया और शुड वी एक्ट द वे आवर माइंड स्पीक्स और अकॉर्डिंग टू आवर ओन डिजायर्स अगर अपनी मनमानी कर रहे हैं इसका मतलब अपने पीठ जमा रहे इफ समवन इज एक्टिंग अकॉर्डिंग टू हिज ओन डिजायर्स इट मीन्स दैट they are establishing their authority there jaise us government mein seat ki ladai ho rahi hai for example a fight for seat meaning power is going on in that government वैसे इस ब्राह्मणों की दुनिया में भी सीट की लड़ाई हो गई similarly there is a fight for seat in this brahmin world too mamma boli jaise jaise samay nazdeek aa raha hai वैसे वैसे वैरागी की जगह राग की भावना Yeah. Mamma said, as the time is nearing, instead of the feeling of detachment, there is a feeling of attachment. What? ये जो भी कारोबार चल रहा है, उसमें बुद्धि अटैच नहीं होनी चाहिए. The intellect shouldn't become attached to all the activities that are going on. क्या होनी चाहिए? ये सब बाबा का कारोबार है, मेरा इससे कोई लगाव? कोई लगाव नहीं वॉट शुड अवर एटीट्यूड बी लाइक ऑल दीज आर द एक्टिविटीज ऑफ बाबा आई हैव नो अटैचमेंट टूवर्ड्स दिस इस तन का भी कोई लगाव नहीं
देयर इज नो अटैचमेंट टुवर्ड्स दिस बॉडी। धन का भी कोई लगाव नहीं और मन के संकल्पों का भी कोई ऐसा लगाव नहीं। मेरा तो लगाव ये है बाप प्रत्यक्ष हो जाए और मैं आत्मा संसार के सामने श्रेष्ठ पार्टधारी के रूप में प्रत्यक्ष हो जाऊं। बस देयर इजंट एनी अटैचमेंट फॉर वेल्थ ईदर एंड there isn't any attachment through the thoughts of the mind either. The only attachment that I have is that the Father should be revealed and I, the soul, should be revealed in front of the world in the form of a righteous actor. That is all. So, Mama boli, Nandik, jaise jaise samay aa raha hai, waise waise vairagi ki jagah raag ki bhavna, tera ki jagah mera pan zyada badhta ja raha hai. So, Mama said, as the time is nearing, instead of the feeling of detachment, the feeling of attachment, and instead of the feeling of yours, the feeling of mine is increasing. और यही राग अर्थात लगाव और मेरेपन की भावना and this very attachment and the feeling of mine एक मत एक रस एकता के सूत्र में बंधन नहीं दे रही है isn't allowing you to bind yourself in the thread of one opinion, a uniform stage and unity. क्या नहीं बंधन दे रहा? What isn't allowing you to bind yourself? जो मेरे मेरे पन का लगाव है. The attachment to the feeling of mine. वैराग्य की जगह जो राग का भाव आ गया. The feeling of attachment that has emerged instead of the feeling of detachment. वो कार्य पूरा नहीं होने दे रहा है isn't allowing the task to be completed। इतना बोलकर मम्मा चुप हो गई और जैसे सन्नाटा छा गया। With these words, mamma became silent and there was silence everywhere। सब जैसे उसी लहर में चले गए। It was like everyone was immersed in that wave। इतने में ऐसे लगा जैसे सामने बाबा आ रहे हैं। Just then, it appeared as if Baba was coming from front. Baba aakar ke bole, maa bachchon ki chit-chat puri ho gayi. Baba ne poocha. Baba came and said, is the chit-chat between the mother and the children over? Baba asked. To mamma ke saath picnic karenge. Then we will have a picnic with mamma. Baba ne jab poocha. When Baba asked this, तो सब बाबा को देखने लगे। Everyone started looking at Baba. बाबा ने कहा आज तो बाबा ने सब बच्चों को बताने को बुलाया। Baba said, today Baba has called all the children to the subtle world. तो सभी बाबा मम्मा के साथ पिकनिक करेंगे। कहाँ? So everyone will have a picnic with Baba and Mamma. Where? बतन में जाकर एडवांस पार्टी के साथ जाकर के पिकनिक करेंगे। By going to the subtle world, they will go and have a picnic with the advance party. ऐसे कैसे जैसे बाबा ने उसे गंभीर वातावरण को जैसे बिल्कुल हल्का कर लिया। It appeared as if Baba transformed the serious atmosphere into a completely light one by saying these words. Yeah. What? पिकनिक होती है तो हल्कापन आ जाता है ना। When a picnic is organized, we become light, don't we? तो बाबा ने कहा देखो आज मधुबन से क्या क्या आया है। So Baba said, look what has come from Madhuban today. कितने प्रकार का ब्रह्मा भोजन आया है। So many kinds of Brahma bhojan has come. Brahma bhojan, food cooked and eaten in Shiv Baba's remembrance. दादी का सबसे कितना प्यार। दादी loves everyone so much. तो सभी बाबा की तरफ प्यार से देखने मुस्कराने लगे। फिर बाबा ने अपने हाथों से मम्मा को भोजन ब्रह्मा भोजन खिलाया। So everyone started looking at Baba with love and they started smiling. Then Baba offered Brahma bhojan to Mamma with his hands. फिर मम्मा बाबा ने सभी को अपने हाथों से खिलाया। Then Mamma and Baba offered the food to everyone with their hands. फिर मैंने कहा देखो हम सभी एडवांस पार्टी को कितना याद करते हैं। Then I said, look, all of us remember the advance party so much. ये कितने कहा? Who said this? मोहिनी। संदेशी ने कहा। The messenger Mohini said.
कि देखो हम सभी एडवांस पार्टी को कितना याद करते हैं। लुक ऑल ऑफ अस रिमेम्बर द एडवांस पार्टी सो मच। यही बात सही है। इज दिस ट्रू? समवन सेड इट इज ट्रू। इज इट ट्रू? एडवांस पार्टी भी याद करते हैं? जो बाबा को याद करना बंद कर दिया। डू दे रिमेम्बर द एडवांस पार्टी? हैव दे स्टॉप्ड रिमेम्बरिंग शिव बाबा? हर समय एडवांस पार्टी कुर्सी में घूमती रहती है क्या? डज द एडवांस पार्टी रिवॉल्व इन देयर इंटेलेक्ट ऑल द टाइम? वो एडवांस पार्टी सूक्ष्म बदलवासी घूमती है या साकार शक्ति में पार्ट बजाने वाली घूम रही है? डज दैट एडवांस पार्टी विच ड्वेल्स इन द सटल वर्ल्ड कीप रिवॉल्विंग इन देयर इंटेलेक्ट और इज द वन हु प्लेस अ पार्ट इन द कॉर्पोरियल वर्ल्ड रिवॉल्विंग इन देयर इंटेलेक्ट? किसकी बुद्धि में? समवन सेड द वन फ्रॉम द कॉर्पोरियल वर्ल्ड इन हूज इंटेलेक्ट? बेसिक वाली की जो बात लेकर के वतन में गई मनमोहनी संदेशी, उस संदेशी की बात हो रही है। The subject of the messenger, Manmohini, who went to the subtle world with the message of the souls from the basic knowledge, is being discussed. मैंने कहा देखो हम सभी। I said, look, we all. उसने सब की तरफ से, सब केस की तरफ से ये बात बोली, वो संदेशी ने। She, the messenger, said this on behalf of everyone, all the weak case. क्या बोली? कि हम सभी एडवांस पार्टी को कितना याद करते हैं। What did she say? She said, we all remember the advance party so much. एडवांस पार्टी को ही याद करते हैं। Do they remember only the advance party? कि एडवांस पार्टी का जो हेड है उसको भी याद करते हैं। Or do they also remember the head of the advance party? किसको याद करते हैं? Whom do they remember? एडवांस पार्टी का हेड भी तो याद आता होगा ना? They will be remembering the head of the advance party too, wouldn't they? नहीं तो advance party का नाम शंकर पार्टी किसने रखा? Otherwise, who named the advance party as the Shankar party? क्या advance party वालों ने खुद नाम रख लिया शंकर पार्टी? Did those belonging to the advance party name themselves the Shankar party? उन्होंने तो नहीं रखा। They didn't name themselves that way. तो जिन्होंने शंकर पार्टी नाम दिया होगा उन्होंने मुखिया को देख करके ही नाम दिया होगा। सो दोज हु विल हैव गिवन द नेम शंकर पार्टी मस्ट हैव गिवन द नेम ओनली ऑन सीइंग देयर चीफ। तो कितना याद करते हैं? सो वी रिमेम्बर द एडवांस पार्टी सो मच। अब दादी तो अकेली हो गई। नाउ कुमार का दादी हैज बिकम अलोन। क्या कहा? व्हाट वाज सेड? अब दादी तो अकेली हो गई है। नाउ दादी इज अलोन। कितने स्थान बन गए हैं? सो मेनी प्लेसेस हैव बिकम रेडी। सब जगह अकेले ही नाचती रहती है। शी कीप्स डांसिंग मीनिंग विजिटिंग दोज प्लेसेस एवरीवेयर ऑल अलोन। क्या? व्हाट? दादी को साथ देने वाला कोई नहीं। कोई नहीं है। देयर इज नोबडी टू अकंपनी दादी। तो दीदी बोली दादी अकेली थोड़े ही है। सो दीदी सेड दादी इज नॉट अलोन। मनमोहिनी दीदी ने कहा। मनमोहिनी दीदी सेड दादी अकेली थोड़े ही है। दादी इज नॉट अलोन। दादी में तो सब पावर है। दादी हैज ऑल द पावर्स। क्या? व्हाट? सब पावर, सब शक्तिमान है। ऑल द पावर्स, इज शी ऑलमाइटी? है? झूठे? नहीं। समवन सेड It is false. Is it false? No. Baba ने मुरली में भी बोला हुआ है। Baba has also said in the Murli. मैं सब शक्तिमान हूँ तो दादी को माया बता दी। I am almighty. Similarly, everyone said, Maya is also almighty. Look, you are saying that Dadi is Maya. दो ही सब शक्तिमान की स्टेज पे बताए मुरली में। In the Murli, Only two souls have been mentioned to be in an almighty stage. एक बाप सर्वशक्तिमान। One, the father is almighty. और दूसरा माया रावण सर्वशक्तिमान। And secondly,
माया रावण इज ऑलमाइटी और सीता कोई सर्वशक्तिमान नहीं बताया एंड नो थर्ड पर्सन हैज बीन मेंशन टू बी ऑलमाइटी तो यहाँ क्या बोला सो व्हाट हैज बीन सेड हियर किसने बोला मनमोहिनी दीदी हु सेड इट मनमोहिनी दीदी मनमोहिनी दीदी ने बोला दादी अकेली थोड़े ही है मनमोहिनी दीदी सेड दादी इज नॉट अलोन झूठ बोल रही हो क्या यू आर स्पीकिंग लाइज व्हाट रावण के कितने सिर होते हाउ मेनी हेड्स डज रावण हैव दस सिर होते हैं भुजाएं कितनी होती है ही हैज 10 हेड्स हाउ मेनी आर्म्स डज ही हैव 20 भुजाएं होती हैं तो दादी अकेली थोड़ी ही है दादी में तो सब पावर से He has 20 arms. So, Dadi is not alone. Dadi has all the powers. कैसे सब पावर्स? How does she possess all the powers? बाबा ने डायरेक्शन दिया हुआ है. बाबा has given a direction. क्या डायरेक्शन दिया हुआ है? जो श्रीमत पर नहीं चलते हैं, है माया बेटी, तुम उनको खूब पटकाओ. What direction has he given? Oh daughter Maya, those who don't follow श्रीमत, shake them a lot. एक तो बाबा ने हाथ में हाथ देकर सब पावर दादी को दी हुई क्या फर्स्टली बाबा प्लेस्ड हिज हैंड ऑन हर हैंड एंड गेव ऑल द पावर्स टू दादी व्हाट दादी के बुद्धि रूपी हाथ में अपना बुद्धि रूपी हाथ सौंप करके बाप ने सारी पावर दादी को दी हुई द फादर प्लेस्ड हिज हैंड लाइक इंटेलेक्ट ऑन द हैंड लाइक इंटेलेक्ट ऑफ दादी And gave all the powers to Dadi. Dusra, mera bhi saath hai. Secondly, she has my, meaning Didi Manmohini's company as well. Kya kaha? What has been said? Dadi ke saath hai. Manmohini Didi pehle bhi saakar mein thi. Earlier, Manmohini Didi was present with Dadi in the corporeal form. Aur abhi bhi? And even now. अभी भी मनमोहिनी दीदी बोल रही मेरा भी उनको साथ है मनमोहिनी दीदी इज सेइंग आई एम आल्सो विद हर क्योंकि मनमोहिनी दीदी जानती है कि चाहे बेसिक पार्टी वाले हों चाहे एडवांस पार्टी वाले हों ठीक कोई नहीं चल रहा है बिकॉज मनमोहिनी दीदी नोज दैट वेदर इट इज द सोल्स बिलोंगिंग टू द बेसिक पार्टी और द सोल्स बिलोंगिंग टू द एडवांस पार्टी नोबडी इज प्रोग्रेसिंग वेल तो दीदी भी चाहती हैं कि माया बेटी सबको खूब फटकाए सो दीदी ऑल्सो वॉन्ट्स डॉटर माया टू शेक एवरीवन वेल इसलिए वो भी किसके साथ हो गई? दैट इज व्हाई शी टू हैज जॉइंड हैंड्स विद होम दादी के साथ स्टूडेंट सेड समथिंग यस विद दादी दादी में इतनी पावर है जो एक दादी कितनों को संभाल रही है दादी हैज सो मच पावर That one dadi is taking care of so many people. कितनी पावर है? How much power does she have? एक दादी कितनों को संभाल रही है फिर भी दादी को दो भुजाएं और भी है One dadi is taking care of so many people. But in fact, dadi has two more arms. दादी जानकी और दादी गुलजार कितनी भुजाएं? दादी जानकी एंड दादी गुलजार How many arms does she have? दो भुजाएं और भी हैं. She has two more arms. एक जानकी दादी और दूसरी गुलजार दादी. One is दादी जानकी and the other is दादी गुलजार. गुलजार दादी भी? कौन आता है? Who comes in गुलजार दादी? Someone said ब्रह्मा बाबा. Yes. एडवांस पार्टी में भी आता है क्या डज ही कम इन द एडवांस पार्टी एज वेल एडवांस पार्टी की गुलजार में ब्रह्मा बाबा नहीं आता क्या डजंट ब्रह्मा बाबा कम इन द गुलजार ऑफ द एडवांस पार्टी आता है कि नहीं आता है आता है डज ही कम और नॉट इन हर ही डज नहीं तो बड़ी अम्मा कैसे होगी अदरवाइज हाउ विल शी बी द सीनियर मदर आएगा तभी तो बड़ी अम्मा होगी ना इट इज ओनली वेन ही कम्स दैट शी विल बी द सीनियर मदर वोंट शी तो बोला फिर भी दादी को दो भुजाएं और हैं दादी जानकी और दादी गुलजार
So it has been said, even then, Dadi has two more arms, Dadi Janki and Dadi Gulzar. ये दोनों भी यथाशक्ति दादी को मदद देती रहती है. Both of them also keep helping Dadi as much as possible. क्या? What? ये दोनों ही दादी को यथाशक्ति मदद देती रहती हैं. मेरे को देती रहती हैं ऐसा नहीं कहा. Both of them keep helping Dadi as much as possible. It hasn't been said they keep helping me. किसको मदद देती रहती है? दादी को मदद देती रहती है. Whom do they keep helping? They keep helping Dadi. लेकिन फिर भी बाबा कहता है. But even then, Baba says. भले मदद देती रहती है. Although they keep helping. लेकिन फिर भी बाबा कहता है कि बच्ची तो मेरी छत्र छाया में रहती. Even then, Baba says, the daughter remains under my protection. कौन सी बच्ची? Which daughter? है? अरे किसकी बात हो रही है? हाँ. अरे whom are we speaking about? Someone said, Dadi. Yes. बाबा कहता है कि बच्ची तो मेरी छत्र छाया में रहती है. जितना बच्ची मुझे याद करती है उससे जाती तो मैं बच्ची को याद करता हूँ. बाबा says that, in fact, Dadi remains in my protection. I remember the daughter more than she remembers me. और आफरीन देता हूँ. And I congratulate her. कि शाबाश बच्ची, शाबाश. Well done, daughter, well done. तुम इन बच्चों को और फटकाओ. Shake these children even more. रोज अमृत वेले इतने प्यार से इतनी शक्ति भरता हूँ जो सारा दिन कितना काम करती है. I lovingly fill her with so much power at Amrit Vela, early morning hours, every day, that she works so much the entire day. अकेले ही सब सेंटर्स में घूमती रहती है, नाचती रहती है, तो कितना काम करती है. She keeps visiting all the centers alone. She keeps dancing. So, she does such a lot of work. तो ये मत सोचो कि दादी अकेली है. So, don't think that Dadi is alone. क्या? What? अकेली नहीं है. कौन कौन साथी बताए? She isn't alone. Who have been described as her companions? मनमोहिनी दीदी भी साथ है. मनमोहिनी दीदी इज ऑल्सो विथ हर. पहले भी साथ थी, अभी भी साथ है. और कौन साथ है? शी वॉज विथ हर अर्लियर एंड इवन नाउ शी इज विथ हर. हु एल्स इज विथ हर? एडवांस पार्टी में भी जो मनमोहिनी दीदी होगी वो भी साथ होगी. किसके? इवन इन द एडवांस पार्टी द वन हु इज मनमोहिनी दीदी विल बी विथ हर. विथ हुम? Someone said, with Dadi. Yes. Dadi ke sarvashaktiman jo hai jiska title uske saath. With Dadi. With the one whose title is almighty. Aur do ka kiska naam bataya? The names of which other two people were mentioned? Janki Dadi bhi saath hai. Badi Janki Dadi hai. Janki Dadi is also with her. She is the dearest Dadi. जानकी दादी. क्या? किसकी दादी है? What? She is the दादी of what? तुम्हारी सबकी जानकी दादी है. She is the dearest दादी of all of you. और तीसरी? गुलजार दादी. And the third? दादी गुलजार. तो ये मत सोचो कि दादी अकेली है. दादी के साथ में बाबा भी है. So don't think that दादी is alone. Baba is also with Dadi. क्या? What? दादी के साथ में बाबा भी है. बाबा इज ऑल्सो विद दादी. बाप नहीं है, बाबा भी है. Isn't the father with her? बाबा इज ऑल्सो विद हर. दादी स्थापना के कार्य में अपना पूर्ण सहयोग दे रही है. दादी इज गिविंग कोऑपरेशन इन द टास्क ऑफ एस्टेब्लिशमेंट बीइंग टायरलेस. बच्ची के अंदर हर आत्मा के प्रति शुभ भावना, शुभकामना, कल्याण की भावना. देर इज अ गुड फीलिंग, देर आर गुड विशेस एंड अ फीलिंग ऑफ ब्रिंगिंग बेनिफिट टू एवरी सोल इन द डॉटर. कौन सी बच्ची के अंदर? इन विच डॉटर? बच्ची के अंदर शुभ भावना भी है, कल्याण की भावना भी है. तो बाबा ऐसी मीठी चिटचैट कर रहे थे. देर इज अ गुड फीलिंग,
as well as a feeling of bringing benefit to all in the daughter. So, Baba was indulging in such a sweet chit-chat. Chit-chat kar rahe the. He was chit-chatting. फिर बाबा ने कहा मम्मा आज आप सबको कुछ संदेश नहीं देंगी पूछा. Then Baba said, Mamma, won't you give a message to everyone today? He asked. Mamma, आज आप सबको कुछ संदेश नहीं देंगी क्या? Mamma, won't you give some message to everyone today? सभी ने आपको याद प्यार दिया है. Everyone has given remembrance and love to you. तो बच्चों के लिए कुछ संदेश तो दे दो. So, give some message to the children. तो मम्मा बाबा को देख करके मुस्कुराई. So, Mamma looked at Baba and smiled. Yeah? What? Mamma, Baba को देख करके मुस्कुराई. किस बात पर मुस्कुराई? Mamma looked at Baba and smiled. Why did she smile? संदेश देने की बात पर. About the subject of giving a message. और बोली? And she said, कि सबको मेरा याद प्यार देना. Give my remembrance and love to everyone. और कहना कि माता पिता की जो अलौकिक पालना मिल रही है. And tell them that the alaukik sustenance that you are receiving from the mother and the father. किसकी पालना मिल रही है? Whose sustenance are you receiving? माता पिता की लौकिक नहीं. You are not receiving the laukik. अलौकिक पालना मिल रही है उस पालना का स्वरूप बन करके दिखाओ. But the alaukik sustenance of the mother and the father become the embodiment of that sustenance and prove yourself. ये नहीं कि मम्मा सामने आ जाए. मम्मा दिखाई पड़े मम्मा क्यों नहीं आती. It shouldn't be that you complain saying that mamma should come in front of you. Mamma should be visible to you. Why doesn't mamma come? क्या करो? What should you do? जो भी पालना मिल रही है अलौकिक. Whatever alaukik sustenance you are receiving. अलौकिक पालना के लिए क्या सामने आने की दरकार? Is there any necessity to come in front of someone to give the alaukik sustenance? Vibration से पालना नहीं हो सकती? Can't the sustenance be given through vibrations? हो सकती है ना? It is possible, isn't it? तो ये स्वरूप बनना ही इसलिए की निशानी. बस इतना कह के मम्मा चुप हो गई. So, to become the embodiment of it itself is a sign of love. That's all. Saying this, Mamma became silent. Om Shanti.